दोस्तों, अगर आपके पास एक डॉग है या आप एक डॉग पालना चाहते हो तो इस बात का जरूर ध्यान रखें, वरना आपके पालतू डॉग की मौत भी हो सकती है। हम अक्सर अपने डॉग्स को वही खिला देते हैं जो कि हम खाते हैं, जैसे कि बिस्किट्स और अन्य चीजें। लेकिन दोस्तों, भूल कर भी आप अपने डॉग्स को कभी चॉकलेट मत खिलाना, और ना ही चॉकलेट से जुड़ी अन्य चीजें जैसे कि चॉकलेट आइसक्रीम, क्योंकि चॉकलेट डॉग्स के लिए जहरीली होती है। चॉकलेट के अंदर कुछ ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जैसे कि थियोब्रोमाइन एंड कैफीन, जो कि डॉग्स के लिए जहरीले होते हैं। एक स्टडी में पाया गया है कि बार बार थियोब्रोमाइन के संपर्क में आने से डॉग को कार्डियोमायोपैथी नामक बीमारी हो सकती है। कार्डियोमायोपैथी यानी कि दिल की मसल्स की बीमारी, जो कि डॉग्स के दिल में खून को पंप करने को कठिन बना देती है, जिससे डॉग की जान भी जा सकती है।